ऐसा कौन सा पक्षी है जो रात भर रोता है? आपके ऑप्शन ये रहे। ए तोता, बी कौवा, सी उल्लू, डी चकोर। सही आंसर जानने से पहले यदि आप भी भोलेनाथ जी के भक्त हो, वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो कर लें। कमेंट में हर हर महादेव लिख दो। सही आंसर है ऑप्शन डी चकोर।